हेलो गाइस, राकेश J02 माई यूट्यूब चैनल में एक छोटा सा ब्लॉग देखिए हमारा। अभी हम बोकारो जा रहे थे, तो बोकारो जाने के बीच में हम रुके थे चाय पीने के लिए। तो चाय पीने के बीच में देख लीजिए हमारे जो बड़े भैया पंकज मदेशिया भैया, कभी मेरे को देखा कंटेनर तो इनका गाड़ी लगा हुआ मिला, तो मैंने देखा कि भाई एक बार देखता हूँ। तो अभी पंकज भैया की गाड़ी देख लीजिए, मैं बोकारो में हूँ बालीडी के पास में। ये देख लीजिए सोशल मीडिया का पावर जिसको बोलते हैं। देख लीजिए पंकज मदेशिया का बोर्ड ऐसे नहीं आया, एक सोशल मीडिया का पावर। जो लोग बोलते हैं ना सोशल मीडिया में बहुत रुपया, तो भैया सोशल मीडिया में रुपया है लेकिन इतना आसानी से नहीं। ये मेरी गाड़ी है, उधर देख लीजिए। लेकिन सोशल मीडिया में जितना टाइम देना पड़ता है, जितना वक्त देना पड़ता है ना, जो इंसान दो दो दिन जाग करके वीडियो एडिट करता है, जो कि समझिए तो एक वीडियो एडिट करने का भी टाइम नहीं मिलता। और ये देखिए ये गाड़ी जो गिल पाजी के पास में बना हुआ था, यहाँ देखिए गिल पाजी का भी फोटो लगा हुआ है। यही देख लीजिए पंकज मदेशिया भैया का ट्रक है जो ये सोशल मीडिया से लिया हुआ है। तो भैया सोशल मीडिया एक ऐसा चीज़ है ना, तो इतना आसान नहीं है। कोई भी इंसान लाइफ में स्ट्रगल करना, और सोच लीजिए आज इतना आगे बढ़ा है तो कोई आम बात नहीं है। तो इसके लिए जब आप लोग अगर सपोर्ट किए तो आज पंकज भैया इतना आगे गए। तो इसके लिए हम सभी भैया तो चाहते हैं पंकज भैया के भी सपोर्ट करें, और मेरा यूट्यूब चैनल राकेश J02 को भी जरूर सब्सक्राइब करें आप लोग यूट्यूब जा करके। और देख लीजिए